दोस्तों, हमारे चैनल ज्ञान भंडार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे सर्दी खांसी से राहत देने वाले घरेलू सिरप के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले, ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। बदलते मौसम का सबसे ज्यादा असर सेहत पर दिखाई देता है। इसमें मौसम में चलने वाली सर्द हवा के कारण गले का खराब होना, सर्दी खांसी और जुकाम जैसी समस्याएं आम देखने को मिलती है। सिर्फ बच्चे ही नहीं बल्कि बड़े भी इसकी चपेट में जल्दी आ जाते हैं। फिर इससे छुटकारा पाने के लिए वो दवा की तरफ भागते हैं, जबकि सर्दी खांसी जैसी छोटी मोटी बीमारियों का इलाज आपकी किचन में ही छिपा है। जी हाँ, आज हम आपको घर पर ही एक ऐसा सिरप बनाना सिखाएंगे जो आपकी सर्दी खांसी को दूर भगा देगा। वहीं इससे आप अन्य बीमारियों से भी बचे रहेंगे। अब जानते हैं काढ़ा बनाने की विधि। सबसे पहले एक पैन में पानी को गर्म रखने के लिए रखें। उसमें हल्दी, अदरक, तुलसी के पत्ते, मुलेठी डालकर उबालें। जब तक पानी आधा हो जाए तब गैस को बंद करें। अब इसमें शहद और मुलेठी को मिक्स करें। आपका काढ़ा बनकर तैयार है। एक दिन में 2 से 3 बार इसका सेवन करें। इस काढ़े में एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल जैसे गुण होते हैं जो बैक्टीरिया को खत्म करने के साथ इम्यून सिस्टम को भी मजबूत बनाते हैं। सर्दी खांसी जुकाम से राहत पाने के लिए ये एक बेहतरीन दवा है। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट जरूर करें, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो लाते रहें।